that once witnessed an epic Dharma Yudh is all set for an exciting pole battle. The land of Laos is gearing up for a neck and neck contest. The pole battle is heating up in Haryana. BJP, which has been in power for 10 years, will have to counter not just its opponents, but also the anti-incumbency factor. A resurgent Congress is the main challenger to the Saffron Party, but with the Aam Aadmi Party entering the poll fray on its own, it has made it a multi-cornered fight. The former Chief Minister of Haryana, Bhupinder Singh Hooda, is on a poll blitzkrieg. We caught up with him for a little while and posed him questions on the multiple challenges that his party faces. The entry of AAP, will it make a multi-cornered fight for the political parties in Haryana? This is how Mr. Hooda responded. Here is a straight fight between Congress and BJP. People are not giving vote to vote cutters. There is a straight fight between Congress and BJP. BJP ke khilaf kaun se muddon par aap logon se vote mangle? Because they are now promising employment, cash benefit to women. Unemployment is number one. Haryana, mehngai hai, aur law and order situation, worst. Should I call you former CM or future CM? I'm former there, future time will tell, because Congress has got its own procedure. Chief Minister will be chosen by MLA and High Command. Infighting in the Congress party has become a big poll issue. The Congress in Haryana is divided in several camps and each camp wants its leader to be the CM face, whether it's Kumari Selja, Randeep Surjewala or Mr. Hooda himself. Bhupinder Singh Hooda is trying to downplay the dissent. Listen in to how Mr. Hooda responded to the question of multiple CM post contenders in the party and the issue of infighting. Anybody can be chief minister. No problem. Itne jyada contenders honge, utni party strong hogi. Thank you. So there's no infighting happening in Congress? There's no infighting. All right, so that is Bhupinder Singh Hooda, who was here in Mulana to campaign for the Congress party and the candidate Pooja Chaudhary. He says there's no infighting in the Congress. Mr. Bhupinder Singh Hooda is also saying that he's absolutely in the know of how there are several voices coming in from within the party that they too would like to be the chief minister. And he's addressing that by saying that the high command will take a call on that. During the Lok Sabha elections, Haryana gave 5 seats each to the India Bloc and the BJP. This was certainly not what the BJP expected, following a clean sweep in Haryana in the previous Lok Sabha polls. Could the Lok Sabha elections be a precursor to the Haryana Assembly mandate? Well, it's the election season, so there will be a flurry of tall claims and multiple promises will be made. But what's the mood of the public? And what better place to find that out? A lot happens over food in India. Let's find out what people think about elections in Haryana. Who do they think has an edge? We have Sachin Garg here with us. Sachin ji, chunavi mahol hai Haryana mein aur aapke yahan jo log nashta karne khana khane aate hain wo log chunav ka discussion karte hain kya aam taur par? Nahi, hamare paas rush itna hota ji, matlab time hi nahi mil pata. Waise to kafi garam hai is time mamla. Charon taraf har kisi ki awaaz hai. Kuch nahi keh sakta ki kaun vijayi hoga. Ye bata pana bada mushkil ho raha hai. नहीं, एज अ शॉपकीपर, एज अ बिजनेसमैन, बिजनेस कम्युनिटी की क्या उम्मीद है? जो भी सरकार आए, आप लोगों की क्या मांग है? मैडम, बस हमारा अम्बाला साफ सुथरा रहे, सब जगह शांति का माहौल बना रहे, किसी को कोई परेशानी ना हो. तो बिजनेस कम्युनिटी के लिए खास तौर पे कोई मांग नहीं है आपकी? बिजनेस तो चल ही रहा जी, सब प्रभु की कृपा है. वैसे चलिए, शुक्रिया शुक्रिया, थैंक यू वेरी मच. सो दैट इज सचिन गर्ग, दी ओनर ऑफ दिस रेस्टोरेंट, विच इज अ वेरी फेमस वन बाय द वे. डू मेक अ स्टॉप हियर इन केस यूर ऑन योर वे टू अम्बाला. लेट्स ऑल्सो टॉक सम ऑफ द पीपल हियर हु आर हियर टू हैव देयर ब्रेकफास्ट अर्ली मॉर्निंग. व्हाट डू दे थिंक अबाउट इलेक्शंस? लेट्स गो. आपको क्या लग रहा है, किसका चांस ज्यादा है इस बार हरियाणा में? कांग्रेस का चांस आपको लग रहा है? बहुत, 100%. अच्छा, आम आदमी पार्टी जो है अकेले चुनाव लड़ रही है, आम आदमी पार्टी का खाता नहीं खुलेगा? मुश्किल है. और आपको क्यों लग रहा है कि बीजेपी का चांस नहीं है? बीजेपी की वजह से काफी परेशानी आई इस बार. जैसे किसानों के पीछे संघ पर लगभग एक साल बैठे रहे, अभी एक साल से यहाँ बैठे पंजाब बॉर्डर पे, और सरपंचों की हमार पिटाई हुई पंचकुला में, और इसकी वजह से काफी दिक्कतें आई. तो आपको लग रहा है कांग्रेस का चांस ज्यादा है और कांग्रेस आनी चाहिए? तो मुख्यमंत्री के तौर पर किसको देख रहे हैं आप? मुख्यमंत्री के तौर पर तो या तो हुड्डा जी आए या फिर दूसरे नंबर पे सैलजा जी. चलिए, क्या लगता है?
लेकर आपको किसका पलड़ा भारी है इस बार? मैम देखो, जहाँ तक पता अभी हम देख रहे हैं शंभू बॉर्डर वगैरह सब हमारे किसान भाई नाराज हैं, तो उसके कारण बीजेपी का थोड़ा पलड़ा कम लग रहा है। इस सिर्फ मतलब मेन रीजन अगर मैं बताऊंगा कि आज के टाइम के अंदर अगर बीजेपी जो थोड़े वोटों से कम रहेगी वो सिर्फ किसान भाइयों के कारण, क्योंकि हमारे जो उधर साइड के गांव वगैरह हैं वो बीजेपी सरकार को बिल्कुल भी सपोर्ट नहीं कर रहे हैं। तो आम आदमी पार्टी जो अकेले लड़ रही है, अब कांग्रेस के साथ उनका कोई गठबंधन नहीं, आपको लगता है डिसरप्टर या इसे वोट काट पाएगी किसी का? मैम देखो, हर कोई कोई ना कोई थोड़ी बहुत सीट तो लेके ही जाता है, एक कंपटीशन तो खड़ा होता ही होता है, हम चाहे जो मर्जी कह लें, चाहे वो आजाद खड़ा हो चाहे वो कोई पार्टी हो, तो कहीं ना कहीं किसी ना किसी पार्टी के वोट तो कम होंगे ही होंगे। तो मैम बेसिकली यही लगता है, बाकी 50-50 भी कह सकते हैं, क्योंकि बीजेपी में अगर आप ऊपर के फेसेस देखिए, मोदी जी वगैरह, उन्होंने बहुत अच्छे अच्छे लेवल पे काम करे हैं जो इंटरनेशनल लेवल पे हैं। अब हम नीचे की बात कर लें तो नीचे वाले जो लोग हैं वो खुश नहीं हैं, ठीक है। तो अब हम एक सरकार के हर किसी को परफेक्ट नहीं रख सकते, ठीक है। ऊपर के लोग बीजेपी में बहुत अच्छे हैं, नीचे के कहीं नहीं काम कर रहे हैं तो इसलिए दुखी हैं। पर अगर हम कैंट को देखें तो कैंट में बहुत काम हुए हैं बीजेपी की तरफ से। तो हर जगह का अलग अलग 50-50 आप कह रहे हैं कांग्रेस, लेकिन कांग्रेस बीजेपी में टक्कर है? हाँ जी, 50-50 कांग्रेस और बीजेपी। तो यूथ के क्या इश्यूज है, आप लोग जो भी सरकार आएगी उससे आपकी एक्सपेक्टेशन क्या है? मैम यही है, सड़कें अच्छी हो, अम्बाला के अंदर पानी बहुत खड़ा होता है, पानी ना खड़ा हो, साफ सफाई रहे, बस यही है। एक अम्बाला एक बहुत अच्छा डिस्ट्रिक्ट है तो उसको स्मार्ट सिटी बनाए, अम्बाला का कहीं स्मार्ट सिटी में नाम नहीं आता है, बस यही है। आपको क्या लग रहा है किसका दबदबा है इस बार हरियाणा में? भाई इंटरनल रिपोर्ट तो यही है कि कांग्रेस की पोजीशन स्ट्रांग है, लेकिन मैं शुरू से बीजेपी का रहा हूँ, लेकिन अब मैं बीजेपी की सपोर्ट नहीं कर रहा, बीइंग दोनों सेकुलर हो चुकी है, दोनों मुस्लिम अपीजमेंट कर रहे हैं। आप क्यों नाराज हो रहे हैं बीजेपी से? मुस्लिम अपीजमेंट सेम पॉलिसी होगी, वो भी नेहरूवादी, ये भी गांधीवादी, वो भी गांधीवादी, ये भी बीजेपी तो कांग्रेस को बोल रही है कि आप मुस्लिम अपीजमेंट करते हैं, आप एंटी दलित हैं। अब मैं बताऊँ ना, बीजेपी लेती है वोट ही हिंदू वोट ले रही है, 10 साल में मोदी ने आज तक कोई एंटी मुस्लिम एंटी जिहादियों के विरुद्ध कोई कानून नहीं बनाया, ना कॉमर्शियल कोड आया, ना ये वक्फ बोर्ड। अब 10 साल आप क्या करते रहे 10 साल, उसे अपॉइंटमेंट सिर्फ आपसे उम्मीद कर रहे थे हिंदू की, आप कानून बनाओगे तो उम्मीद की जा सकती है। अभी आपको क्या लग रहा है कि मुख्यमंत्री का दावेदार कौन है? मैं चाहता हूँ कांग्रेस मतलब नॉन बीजेपी गवर्नमेंट आए। सुन, बीजेपी एक धोखेबाज पार्टी निकली है, मुस्लिम पार्टी निकली है। अब वैसे उम्मीद यही है कि कांग्रेस ही आएगी, या कांग्रेस ओ एनी आउट जो भी आ जाए, तो मैं बीजेपी की सपोर्ट नहीं करने वाला। और ये आम आदमी पार्टी के बारे में क्या लग रहा है आपको? अब आम आदमी कुछ बेटर है कांग्रेस से बेटर है, क्योंकि ये नई पार्टी है, इसको अजमाना है। कांग्रेस ने तो बहुत टाइम पहले इस्लामिक स्टेट बनाया हुआ है, तो ये सपोर्ट मिलेगा आम आदमी पार्टी को ग्राउंड पे? देखिए मैं तो इसमें होपफुल हूँ कि हो सकता है बेटर सपोर्ट हो, लेकिन ग्राउंड सिचुएशन जो आएगी वो तो नाई कितने बालों सामने ही आ जाएंगे। After big mandates in Karnataka and Telangana, the Congress is looking to bank on their guarantee model to defeat the BJP in the state. But is this what the people of Haryana want? Let's find out. What are the issues that you are facing? आपको यहाँ पर कौन सी शिकायतें आपको लग रहा है कि जिसके लिए the government जो भी बनेगी needs to pay attention? The major issue which we are facing is water logging nowadays. प्लस कनेक्टिविटी ऑफ जो हम लोगों की हार्म होती है, जो लॉसेस हम लोग बेयर करते हैं, प्लस जो 2-3 दिन की इशू है जो घरों के अंदर पानी आ जाता है। मेन इशू ये है, आई थिंक इस पर जो भी इस पर वर्क करना चाहिए, जो भी गवर्नमेंट आती है उसको एटलीस्ट इसकी तरफ ध्यान देना चाहिए। वी हैव स्पेंड सो मच ऑफ आर मनी, सो मच ऑफ आर इनकम इन दिस, एंड उसके बाद आप खुद अपने सामने बैठ के देखते हो कि कितना हम लॉस कर रहे हैं, और बिल्कुल हेल्पलेस आप हो, बिकॉज यू कॉन्ट डू एनीथिंग, यू कॉन्ट कंट्रोल द वाटर। Who has an edge according to you? जो कैंडिडेट्स हैं, कोई प्रॉमिसिंग कैंडिडेट लग रहा है जो चेंज कुछ आएगा हरियाणा में आफ्टर दीज इलेक्शंस? नहीं मैम, पिछले 10 सालों से जो देख रहे हैं वही हमारे सिटी में तो वही असीम गोयल जी खड़े हो रहे हैं, बट अम्बाला को मेरे हिसाब से तो 20 साल और पीछे ले गए हैं। सिर्फ 10 सालों में चौंक बनाए हैं और कुछ नहीं हुआ। सड़कों की हालत इतनी बेकार हो चुकी है, ट्रैफिक इतना हो चुका है, जो राउंड अबाउट मानव चौक वाला था वो छोटा होना चाहिए था, उसको और बड़ा कर दिया कि रोज वहाँ जाम लगे, एक भी पुलिस वाला वहाँ नहीं खड़ा होता, कोई ट्रैफिक पुलिस नहीं खड़ी होती, कुछ नहीं है। और जो पानी आ रहा है लोगों के घरों में, हुड्डा जो बड़े बड़े इंजीनियर्स जो गवर्नमेंट ने डिप्यूट किए हुए हैं वो इंजीनियर्स काम ही नहीं करते। बेसिकली 2 सालों से घर में पानी आ रहा है, उसका कोई सुनवाई नहीं है। अगर पब्लिक इकट्ठी हो तो मेरा दिल करता है कि पब्लिक जो हुड्डा वाले ही हैं इकट्ठे होके जाएं और उनके एक एक चपेट मारें। This is me. आप उठा जाओ, कोई काम नहीं होता, पीएन से लेके ऊपर तक सब लगे हुए हैं, बस फाइल आगे करनी है तो कुछ दे दो।
तो अब इस चुनाव के बाद आपको लग रहा है कुछ बदलेगा, कोई कैंडिडेट, पार्टी का मैनिफेस्टो, प्रोमिसेस कुछ काम आएगा? नथिंग, कुछ नहीं होने वाला। और सेकंड थिंग, मैं इलेक्शंस में मतलब ये कहना चाहूंगा, जो हमारा इलेक्शन कमीशन है, जो पार्टीज वादे कर रही हैं बिफोर दैट इलेक्शंस कि हम फ्री ये देंगे, अबे यार तुम्हारे जेब में से जाना है क्या? जो टैक्स हम दे रहे हैं उसी में से तुम दे रहे हो। ये फ्री वाला जो इन्होंने किया है, उसके लिए जो हमारी फैक्ट्रीज हैं, जो भी है, हम वर्किंग हैं, जो भी है, तो लेबर ने काम करना बंद कर दिया है। उनको महीने का मिल रहा राशन, उनकी अब ये हो गई है कि 10 दिन की दिहाड़ी लो, अपना रोज का पौवे का पैसे निकल गए महीने के, उसके बाद 20 दिन काम पे नहीं आना। ये फ्री वाला जो चल रहा है, ये बहुत ही गलत चल रहा है हिंदुस्तान में। ये पूरा हिंदुस्तान को पीछे लेके जा रहा है, लोगों ने काम करना छोड़ दिया, ये प्रॉब्लम ज़्यादा है। तो इससे मतलब इलेक्शन कमीशन को चाहिए, फ्री वाला तो बिल्कुल बैन होना चाहिए। कोई पार्टी अगर कुछ करना ही है तो आफ्टर इलेक्शन आप करो ना, पहले क्यों वादे कर रहे हो, आप बाद में करो उसको। The Congress is looking to unseat the BJP that has been in power for the last 10 years. But with the Aam Aadmi Party also entering the fray, who will benefit from this three-pronged fight? Both Congress and BJP have rejected the theory that the Aam Aadmi Party will disrupt the elections for them or impact their vote bank. According to both Congress and BJP, it is not going to be a multi-cornered fight for them in Haryana. There are 90 constituencies in this Jat land. Our focus is going to be on the key candidates and the key seats. All that's happening on ground, the public mood, and what are the smaller regional parties up to. You'll get all the updates first here on Times Now. With cameraperson Parvez and Harendra, this is Swati Joshi reporting from Haryana.